हड़कंप मच गया जब इस किसान को अपने खेत की खुदाई करने के दौरान जमीन के अंदर मरे हुए मिले पूरे 80 कछुए, जिन्हें देखकर पहले तो किसान को ये लगा कि शायद किसी ने यहाँ पर ये कछुए मारकर छुपाए होंगे। लेकिन जब कछुओं को काटकर देखा गया तो उसके पेट में जो मिला उसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो ये घटना है ब्राजील की, जहाँ पर एक किसान को खेत की खुदाई के दौरान बहुत सारे कछुए मिलते हैं। लेकिन फिर जैसे ही कछुओं को काटकर देखा गया, उससे पहले अगर आप भी भगवान श्री राम के सच्चे भक्त हो तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय श्री राम लिखना तो भूलना ही मत। तो जब उन कछुओं को काटकर देखा गया तो उनके पेट से बहुत सारे अंडे निकलते हैं।